दोस्तों मोबाइल रिपेयरिंग कराते वक्त ये बातें ज़रूर जान लीजिए कि जैसे ही कोई रिपेयर वाला बंदा अगर आपका फ़ोन ठीक करता है और वो खोलते वक्त या तो आपकी डिस्प्ले तोड़ देगा या उससे कोई आपकी बैटरी ख़राब हो जाए, बैटरी में पंक्चर हो जाए या फिर आपके मदरबोर्ड में कोई चीज़ शॉर्ट हो जाए, तो ये गलती उसकी होती है, ना कि आपकी। आप पर वो ब्लेम डालने की कोशिश करेगा कि भैया ये हो गया, ये आपका पहले से ख़राब था। आप इस चीज़ को बिल्कुल इग्नोर कर देना। आप सीधा बोल देना, भाई काम तेरा, तुझे नहीं आता, वो तेरी गलती, मुझे मेरा फ़ोन जैसा था वैसा चाहिए, सीधा ही बोल देना। और उसके बाद ये भी बोल देना कि भैया आपने फ़ोन खोल के मुझे वापस बंद करके दिया है ना, सर्विस सेंटर में चेक कराऊंगा, अगर कोई भी चीज़ इधर की उधर हुई तो फिर आप उसे बता देना कि आप क्या चीज़ हो। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।